देखिए सूरज भाई की कॉमेडी आ गया, जबरदस्त गाना गाते जा रहे हैं लोग मस्ती में, क्या बात है। ओह बिल्ली रास्ता काट दी लग रहा है, अब क्या, ओह माय गॉड, ये गिर गए भाई लोग, तो लग रहा है एम्बुलेंस में जा रहे हैं, ओह हॉस्पिटल में भर्ती हो गए तो। अबे साले, तूने अचानक से स्कूटी क्यों मोड़ दिया? अरे भाई बिल्ली रास्ता काट दी थी, अगर स्कूटी नहीं मोड़ते और हम लोग के साथ कुछ हादसा हो जाता तो? हाँ बिल्ली रास्ता काट दी, मारो इसको पहले बिना लाइसेंस का।